अलगूम guys कैसे आप सब आए हो आप सब खैर खैरियत खे से होंगे और इन्जॉय करें होंगे अपनी ज़िंदगी लोग बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है इन्फॉर्मेटिव कैसे क्योंकि जहाँ पर मैं जाता हूँ एक्सरसाइज करने मॉर्निंग में वहाँ पर काफ़ी सारे ऐसे दरख्त हैं जो मैंने तो पहली दफ़ा देखे हैं शायद आपने पहले देखे हुए हो आगे बढ़ने से पहले गायद आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो नोटिफिकेशन पे लाइकन है वो प्रेस कर लें ताकि आपको इस तरह के मतलब हर तरह के ब्लॉग्स मिलते रहें सीनरीज़ और बताएं कैसे माहौल है मतलब इतना लुत्फ और, और इतनी ठंडी ठंडी हवा चल रही है सुबह का टाइम है और परिंदों की चहचहाट बहुत मजा आता है मुझे तो यहाँ पे आके सही बात है बहुत सुकून मिलता है और अभी हम जा रहे हैं आगे चला चल के आपको दिखाते हैं सब कुछ ये ऐसा सीन टोटल अभी हम जा रहे हैं उसी जगह पे जिस जगह पर जाकर मैंने एक्सरसाइज तो करनी है तो चलते हैं आपको भी दिखाता हूँ ये खजूर के दरख्त ये आम के पौधे आम के पेड़ ये भी खजूर के दरख्त हैं ये भी आम के पेड़ हैं आम भी लगे हुए हैं ये अगर किसी ने कभी नहीं देखे तो वो देख सकता है ये वहाँ पर ट्यूब है और भी खजूर के दरखते हैं गाय यहाँ पर है वो पौधे और दरख्त जिनकी मैं बात कर रहा था कि मेरे लिए तो वो नए हैं ये जो नया है ना वो ये है इसके पत्ते से देख के बताए पहले मैं समझ रहा था कि ये पीपल का दरख्त है जैसे ये इसके पत्ते हैं फिर जब मैंने इसे थोड़ा सर्च किया तो फिर जाके मुझे पता चला कि ये पीपल नहीं है कुछ और है फिर जो इस जिस बंदे ने ये लगाए हुए उस बन्दे से मैंने पूछा कि ये किस चीज़ के दरख्त हैं तब उसने मुझे बताया कि ये पीपल शिपल नहीं है ये है मलबरी पेपर मार मलबरी पेपर मलबरी है और फिर मैंने इस इस पे थोड़ा सा देखा इसको कि क्या है इसके फ़ायदे हैं मैं इसको ज़रा आपका इसका आपको ज़रा फल दिखाता हूँ फिर मैं आपको बताता हूँ कि ये किस काम के लिए यूज़ होता है एक्चुअल में ना ये एक डेकोरेटिव पौधा है डेकोरेटिव दरख्त है और ये है इसका फल डेकोरेशन के अलावा इस पौधे का काम ये है कि ये पेपर बनाने में भी काम आता है और Uh, काफ़ी सारे ममालिक में जैसे साउथ अफ्रीका और और भी हैं कुछ इंडोनेशिया वगैरह वहाँ पे जो इसकी बार्क है छाल है उससे कपड़े बनाए जाते हैं तो uh, अगर पाकिस्तान में भी इसका सही यूज़ किया जाए तो पाकिस्तान तरक्की में जा सकता है लेकिन शायद पाकिस्तान में ये सिर्फ डेकोरेटिव पौधा ही बन के रह गया होगा उसके बाद ये वाला जो पौधा है ना ये है केस्टर ऑयल का uh, केस्टर ऑयल का आपको पता तो होगा uh, तो ये हैं उसके बीज इस पौधे के और मैं ज़रा इसका खोल के भी आपको दिखाता हूँ कि अंदर से इसका बीज कैसा होता है ये पौधा कोई नया नहीं है मेरे लिए क्योंकि जब हम छोटे थे ना इसके बीज से हम खेला करते थे और बड़ी सही वाली खुशबू आती थी हमें इससे जो केस्टराइल होता है ये यूज़ होता है एक सबसे बड़ी बात तो ये है कि एक नेचुरल एग्जिव है मीन जो कॉन्स्टिपेशन में ये हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद है और इसके अलावा अगर कोई जख्म वग़ैरह हो जाए तो उसकी हीलिंग में भी ये काम आता है तो ये भी एक तरह से कमर्शियल प्लांट बन सकता है बल्कि होगा शायद हमें क्या पता किस ट्रायल क्योंकि अवेलेबल होता है मार्केट में तो शायद वो इसी से ही यूज एक्सट्रैक्ट करते हूँ हमें क्या खबर लेकिन ये भी मत बात करने की ये है कि ये भी एक कमर्शियल प्लांट है और इससे भी फ़ायदा लेना चाहिए मैं ज़रा आपको इसका बीज दिखाता हूँ वेट सो so फ्रेंड्स ये इसके बीज और बाहर से ये थोड़े से हार्ड होते हैं इनका जो शेल है हार्ड है लेकिन जब इसको तोड़े ना अगर ये मुझसे टूटे तो ओहो स्लिप होके गिर गया वो अगर एक मिनट मैं आपको तोड़ के दिखाता हूँ अगर इसे तोड़े ना अंदर से ये बहुत लेवल का अच्छे वाली फील देने वाला एक बीज निकलता है बहुत स्मूथ स्मूथ सा और नरम सा मुलायम सा और आ, होता भी है नेचुरल ऑयल चूँकि केसर ऑयल है तो ये मॉइस्चराइजिंग के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ होता है तो ये भी बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज होता है अंदर से बीज कुछ इस तरह का है ये मैंने तोड़ के आपको दिखाया बहुत अच्छा फील होता है इसे रब करने पे ना और गाइस जो ऑयल का पौधा है ना इसे हम तो अपनी जबान में तो हर नोली का पौधा कहते हैं आप बताएं कमेंट करके आप आपके यहाँ इस पौधे का क्या नाम आ, फेमस है किस नाम से इसको जानते हैं क्योंकि ये अक्सर पाया जाता है कोई रेयर नहीं है ये ये हैं फालसे के पौधे फालसे तो आप सब नहीं खाए होंगे और ये हैं उसके पौधे इस पर लगे हुए फालसे नहीं हैं अगर फालसे लगे होते मैं ज़रा देखता हूँ अगर कहीं पर लगे हुए हैं तो अगर कहीं पर लगे हुए हैं तो आपको दिखाता हूँ बाय द वे ये हैं फालसों के पौधे और यहाँ पे ढेर सारे लगे हुए हैं uh, मुझे पहले पता नहीं था कि यहाँ पे हैं वरना मैं पहले आके यहाँ पे बनाता और आपको दिखाता भी सही कि फ़ालसे लगते किस तरह से बात यूँ है कि एक इन्फॉर्मेटिव ब्लॉग में पहले भी दे चुका हूँ अगर आपने नहीं देखा तो ऊपर जो कार्ड है कार्ड में देख लें uh, कि खरबूजे कैसे लगते हैं और यह सारा कुछ उसमें यह बताया हुआ और आज हमने आपको बताया कि हमारे मतलब जो मेरी नज़रों से गुजरे हैं कुछ रेयर पौधे मतलब वो पौधे जो मैंने पहली दफ़ा देखे हैं वो आपको दिखाए हैं बताना है कि आपने भी कभी ऐसे पौधे देखे हैं कहीं पे अगर देखे हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये देखें ये लीमू का पेड़ कितना बड़ा सारा बहुत बड़ा है लीमू का पेड़ हाँ इस पे लगे हुए भी हैं लीमू ये देखें ये लीमू लगा हुआ है ये लीमू का पेड़ है छोटे छोटे पौधे देखे हुए मैंने लीमू के हमारे लगे हुए भी हैं उगाए हुए भी हैं लेकिन इतना बड़ा पेड़ मैंने आज पहली दफ़ा देखा है आप बताएं अगर आपने पहले कहीं पर देखा है तो हमें भी बताए क्योंकि हमने तो पहली दफ़ा देखा है हमने जो भी आज देखा है आपको दिखाया ये हमने सारा कुछ पहली दफ़ा देखा है और इसलिए आपको दिखा रहे हैं हवा तो स्पेशली हवा इतनी तेज़ चल रही है ना बहुत मज़ा आ रहा है सच्ची बात है आज घर जाने को दिल भी नहीं कर रहा लेकिन घर तो जाना पड़ेगा ना इसलिए बस थोड़ी देर के लिए इन्जॉय करते हैं और उसके बाद हम जाएंगे घर ये यहाँ पे लोग गूने माल मवेशी रखे हुए हैं और वह उठकर उनके चारे का कर रहे हैं और यहाँ पे भी एक ट्यूबवेल है कभी आएंगे इंशाल्लाह शहर यहाँ पर न आपको भी दिखाएंगे बल्कि आपको भी नहलाएंगे और ख़ुद भी नहाएंगे ये एक छोटी सी प्यारी सी मस्जिद बनाई हुई है इन्होंने अपने ये गाइस एक्सरसाइज हमारी हुई कंप्लीट यहाँ पे हमने एक्सरसाइज की है एक्सरसाइज करने के बाद अब हम जा रहे हैं वापस घर क्योंकि सूरज भी देखें पीछे अब वो थोड़ थोड़ी थोड़ी रोशनी दिख रही है ये सूरज अब चढ़ रहा है निकल रहा है सूरज तलू हो रहा है और गर्मी की शिदत भी बढ़ती जाएगी आहिस्ता आहिस्ता तो अब हम जा रहे हैं घर और ब्लॉग करते हैं एंड आई uh, होप आपको हमारा ब्लॉग अच्छा लगा होगा और मोड ऐसे ब्लॉग देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में अल्लाह हाफिज़ बाय